ये दर्जी मालकिन का नाप लेता है और बोलता है, तुम अपना कपड़ा उतारो, नीचे का नाप लेना है। तभी ये मालकिन बोलती है, तेरा दिमाग खराब है क्या? तभी ये दर्जी मालकिन का साड़ी पकड़ लेता है। तभी ये मालकिन बोलती है, मैं साड़ी नहीं उतारूंगी, तुम्हें नाप लेना है तो ऊपर से लो। तभी ये दर्जी मालकिन को बैठाता है और साड़ी खोलने लगता है। तभी ये मालकिन बोलती है, ये क्या कर रहे हो? तभी दर्जी बोलता है, नापी ले रहा हूँ। तभी ये मालकिन बोलती है, ठीक है जल्दी करो। तभी दर्जी मालकिन का हाथ का भी नापी लेने लगता है और बोलता है, चलो दूसरे कमरे में मुझे कुछ करना है। तभी ये मालकिन बोलती है, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। फिर जो हुआ उसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले माँ दुर्गा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। मालकिन दूसरे कमरे में जाने के लिए मान जाती है।